गाइस हम लोग देखें तो आवाज़ आ रही है आप लोगों को है मेरी छोटी छोटू बट्टू और फैमिली देखी। और यहाँ पर बस चल रही है, कैप्चर कर रहे हैं वो है माउंटेन्स को। वो देख सकते हैं माउंटेन्स शो हो रहे हैं। अब ये अब बात अब आ हम रहे लोग पहाड़ जा रहे हैं रानीखेत, कैप्चर उसकी वीडियो जल्दी आ जाएगी इसलिए